Girl is submarine, adult 70, children 40, years camera 50, video camera 200, children group 6. I just beach. ये आरके बीच भी है, रामकृष्ण बीच। ये देखिए ये रहा सबमरीन और इसके अंदर भी हम जाएंगे, हम जैसे टिकट लेने जा रहे हैं। वो इसके अंदर के मिसाइल्स देखिए, अगर आप देख पा रहे हैं, देखिए आपको तब तक एन ओवरव्यू ऑफ लाइफ इन अ सबमरीन। आपको मैं पूरे पढ़ के सुनाता हूँ एक बार। Have you heard of living underwater for days together? Well, a submarine does it. How does he do that? The submarine has two steel hulls, the pressure hull and the outer hull. All the personal equipment, weapons and stores are located inside the pressure hull, which is watertight and can withstand pressure at great depths. The pressure hull is divided into seven compartments. Between the pressure hull and the outer hull are the ballast tanks. The submarine submerges by flooding the tanks with seawater, and it changes depths by means of a planes located at the foremost and the offmost ends. Very much like an aircraft, the submarine surfaces by admitting high pressure air in the ballastic tanks to force the seawater out. Once dived, there is no air to run the engines, and therefore the submarine is powered by 448 battery cells, each weighing 652 kgs. When the batteries are discharged, the submarine comes just below the water, sticks out of its snoutmost, something like what scuba diver does underwater. She draws fresh air from the atmosphere and runs her diesel engine to recharge the batteries. This is called snorting. A dived submarine has no windows to look through. Her sonars are the eyes and ears and help the submarine to navigate and detect enemy ships. She attacks enemy ships and submarines by firing torpedoes. Submarine carries 22 torpedoes, each carrying hundreds of kilograms of explosives. A submarine can lay lines, mines outside enemy harbor to sink their warships and operate closely to watch enemy activities through periscope, video camera, and various other complex gadgets. She can also secretly land marine commandos off the enemy coast to destroy enemy installations. A submarine can remain fully submerged up to 48 hours and remain at sea continuously for 60 days. Of course, fresh water is scarce, barely enough for drinking, cooking, and washing. Once face, so no bath for 60 days. There are just two toilets for entire crew, and the food for 100 men is made in a small kitchen called the galley. The zest and zeal of submariner is to be seen, to be believed. We invite you to see what a submarine is all about. So walk inside and be a submarine for the next few minutes. मैं इसे थोड़ा रफ में आपको हिंदी में भी एक बार समझा दूं कि समुद्र के अंदर पानी के इतने नीचे तल के अंदर रहने पर भी लोग कैसे इसमें जी पाते हैं और कैसे रहते हैं और कैसे युद्ध करते हैं। तो सबमरीन जो है सबसे पहले रशिया में ये बनाया गया और रशिया से लेके हमें आया, और हम इसमें नॉर्मली 448 बैटरियाँ होती हैं, सेल्स होती हैं, जिनका कि वज़न 652 केजी होता है, और ये सारे इसी से ये ऑपरेट करते हैं। और अगर ये 48 घंटे तक नॉनस्टॉप डेप्थ में रह सकते हैं, उसके बाद ये फ्रेश वाटर पे लेने के लिए ऊपर आते हैं, जिससे कि हल्का सा इनका एक मुंह बाहर निकलता है, इसे फ्रेश एयर आता है, और इलेक्ट्रिसिटी ऑन करके, डीजी ऑन करके बैटरी को चार्ज किया जाता है। इस प्रोसेस को स्नॉटिंग भी कहते हैं। और ये जो सबमरीन होता है, इसमें कोई विंडो या कुछ ऐसा नहीं होता है, इसमें जो सोनार्स इनके लगे होते हैं, इसी सोनार के आवाज़ से कितने वॉल्यूम से आ रहा है, यही इनका आँख नाक कान सभी चीज़ें होता है। हाँ, इसमें पेरिस्कोप्स और ये सब चीज़ें होती हैं, और इसमें आप माइंस होते हैं, जिसमें कि कहीं पे माइंस आप लगा सकते हैं किसी हार्बर पे, ताकि आजू बाजू आने वाले शिप्स या आईएनएस और भी, सॉरी नॉट आईएनएस, कोई भी बाहर से ऐसे सबमरीन से कुछ भी जो आ रहे हैं क्लोजली, पीएनएस या एनी अदर थिंग, जैसे पाकिस्तान नेवल शिप्स हो गए, तो किसी को भी आप यहाँ पे लगा के डिस्ट्रॉय कर सकते हैं।
यहाँ से आप किसी तरीके से भेज के यहाँ से इन आर्मी को भी आप निकाल सकते हैं। और यह जो है 48 घंटे तक तैयार रहता है और 60 दिनों तक यह पानी में रह सकता है। और 60 दिनों तक आपको बता दूं कि यहाँ पे पानी इतना ही कम होता है कि अपना चेहरा भी नहीं धो सकते हैं, 60 दिनों तक नहा भी नहीं सकते हैं आप, पीने के लिए भी पानी कम पड़ता है। इसलिए बहुत ही ट्रेन लोग इसमें रहते हैं, 100 लोगों का क्रू होता है ऑलमोस्ट इसमें, जो लोग इसमें रहते हैं 100 लोग के आसपास। और वो जाके दो ही वॉशरूम होता है इसमें और एक छोटा सा किचन होता है जिसे कि 100 लोगों के लिए खाना बनता है, जिसे कि ये लोग गैले कहते हैं। तो आप समझिए कितनी ट्रेनिंग और कितने श्रम की ज़रूरत है यहाँ पे जाकर रहने के लिए। तो ये किसी कमांडो ट्रेनिंग से नहीं है, कम नहीं क्या, ये कमांडोज ही रहते हैं इसमें। और तो हम लोग आपको आज इसी सबमरीन के अंदर, जो कि एक ओरिजिनल सबमरीन था जिसे कि डिकमीशन किया गया, उसके बाद लोगों को दिखाने के लिए बहुत मुश्किल से इसको किसी तक खींच के लाया गया है। और ये वाइजैक के आरके ब्रिज पे इसे लगाया गया है, एक म्यूज़ियम के तौर पे इसे डेकोरेट किया गया, ताकि लोग उस लाइफ को देख पाए, उस कष्ट को समझ पाए और चीज़ें कैसे होती हैं उसको देख पाए। तो इसे एक म्यूज़ियम में बनाया गया है और ये शायद साउथ ईस्ट एशिया का एक लौता ऐसा एक म्यूज़ियम है। एवोल्यूशन ऑफ द इंडियन नेवी सबमरीन आर्म। The genesis of the submarine arm is an integral part of the maritime force. First took place when the idea crystallized in 1959. However, only in 1964, the erstwhile USSR amongst the most successful submarine designs in operations, which India accepted. The first submarine arrives on the cold and the blustery morning of 8 December 1967. In minus 15 degrees Celsius at Riga, USSR, history was created when INS Kalvari was commissioned under the command of Commander K.S. Subramanian. The followed 07 more submarines, including the Kursura. In 1986, the first submarine of the two more classes were commissioned, INS Sindhu Ghosh on 30th April at Riga, USSR, and INS Shishumar on 22nd September at Kiel, West Germany. 9 more Sindhu Ghosh class submarines and 3 more Shishumar class submarines followed the submarines. Formed various squadrons based at Vishakhapatnam and Mumbai. Dawn of the nuclear power. In an unprecedented move, the erstwhile USSR agreed to lease a Charlie 2 class nuclear propelled guided missile submarine to Indian Navy, and INS Chakra got commissioned on 5 January 1988. INS Chakra operated by the Indian Navy for 3 years with distinction and was returned in January 1991 on completion of the lease. The Indian Navy now had the expertise and the skill to operate nuclear-powered submarines, the preserve of an exclusive club of nations thus far. History of another shot was created with the commissioning of INS Salki and INS Shankul at Mumbai, where in India became the first amongst the third world countries to have indigenously constructed a submarine. The builders being the proud Mezagon Docks Limited, Mumbai. The museum, where we are in this submarine, it's INS Kursura, the fourth Foxtrot class submarine, commissioned on 18 December 1969, decommissioned on 27 February 2001. Kursura has now been converted into a museum, which is the first one of its kind in Southeast Asia. The museum contains milestones pertaining to the evolution of the submarine arm chronicled through the Foxtrot class submarine. This museum has been established with the aim of showcasing the glory of the submarine arm and presenting to everyone a glimpse of the life inside a submarine and the hardship encountered by the submarine at the sea. आपको इसके बारे में थोड़ा हिंदी में एक बार बेसिक समझा दूं कि यह सबसे पहले रशिया में 8 दिसंबर 1967 को -15 डिग्री में रीगा, यूएसएसआर, जो उस समय कंबाइन रशिया हुआ करता था, यूनियन सोवियत
करता था, तो उसमें हिस्ट्री में पहली बार भारत को आईएनएस कलवारी कमीशन किया गया अंडर द कमांड ऑफ कमांडर के सुब्रमण्यन। उसके बाद 7 ऐसे सबमरीन और आए जिसमें कि एक आईएनएस कुरसुरा भी इंक्लूडेड था, जिसका कि यहाँ पे म्यूजियम के रूप में यूज़ किया गया, जिसे कि अभी हम आगे टूर करेंगे। यह 1986 में फर्स्ट सबमरीन था जो कि दो और अलग डिफरेंट क्लासेस के उसके मतलब और अपग्रेड करके अपग्रेडेड वर्जन में किया गया, और इस तरीके से बहुत सारे, और यहाँ पे फिर बहुत सारे सबमरीन जो कि विशाखापट्टनम और मुंबई के पोर्ट से ऑपरेट हुए। एक समय आया जब न्यूक्लियर पावर यूज़ करने की बारी आई, तो उस समय यूएसएसआर ने एक लीज़ किया जो चार्ली 2 क्लास न्यूक्लियर प्रोपेल गाइडेड मिसाइल सबमरीन था। इंडियन नेवी को आईएनएस चक्र के नाम से कमीशन किया 5 जनवरी 1988 को, और ये इंडियन नेवी में 3 साल के लिए काम किया। उसके बाद ये रिटर्न कर दिया गया 1991 में जब इसका लीज़ कंप्लीट हो गया, और इस तरीके से इंडिया में एक न्यूक्लियर सबमरीन को भी यूज़ करने की आदत हो चुकी थी, और उसी से इनके पास पावर भी आया कि ये लोग अपना सबमरीन बनाना, डिज़ाइनिंग सब चीज़ इंडिया में स्टार्ट हुआ। ये जो आईएनएस सल्की और उसके बाद आईएनएस संकुल जो मुंबई में हुआ, ये इंडिया का पूरे जो थर्ड लार्जेस्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उसमें फर्स्ट ऐसा हुआ थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में जहाँ से कि इंडिया ने सबमरीन बनाना स्टार्ट किया। और उसका बिल्डर कौन था? मज़ागांव डॉक्स लिमिटेड मुंबई। अब हम बात करते हैं इस म्यूज़ियम की। यह जो म्यूज़ियम है जो आईएनएस कुरसुरा सबमरीन को एज अ म्यूज़ियम बनाया गया है, ये फॉक्स ट्रॉट जो क्लास का सबमरीन है जो कि 18 दिसंबर 1970 को कमीशन हुआ था, इसे डीकमीशन किया गया 27 फरवरी 2001 को। 2001 तक इसने सेवा दी है इंडियन नेवी में, और कुरसुरा को अब कन्वर्ट कर दिया गया म्यूज़ियम में, जो कि एक तरीके का अपना पहला है पूरे साउथ ईस्ट एशिया में, ना ही इस देश में, पूरे साउथ ईस्ट एशिया में। और म्यूज़ियम में बहुत सारे माइलस्टोन्स हैं जो कि दिखाया गया है किस तरीके से सबमरीन का आर्म क्रॉनिकल किया गया और बाकी जो भी एडवांसेस हैं और कैसे इसमें हुई हैं। और ये म्यूज़ियम जो इस्टेब्लिश किया गया है आपको दिखाने के लिए कितने कष्ट और कितनी परेशानियाँ झेलनी पड़ती हैं सबमरीन में और पानी के अंदर के लिए लोगों को, तो ये एक म्यूज़ियम अपने आप में एक बहुत ही अनोखा म्यूज़ियम है, और ये टूर बहुत ही अनोखा होने वाला है। कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट द सबमरीन कुरसुरा, क्लास ऑफ सबमरीन है और इसमें डेट ऑफ कमीशनिंग और ये सब चीज़ें दिया हुआ है। 1969 18 दिसंबर में ये कमीशन हुआ था, और डी कमीशन हुआ है 27 फरवरी 2001। ऑलमोस्ट 32 ईयर्स इसने सर्विस दिया है। 1945 टन्स का है, लेंथ है 91.3 मीटर्स, मैक्सिमम डायमीटर इज 8 मीटर्स, मैक्सिमम हाइट ऑफ द सबमरीन 11.92 मीटर्स, नंबर ऑफ टॉर्पीडोज इज 22, फ्यूल कैपेसिटी इज 439 टन्स, नंबर ऑफ कंपार्टमेंट्स इज 7, स्ट्रेंथ ऑफ द क्यू इज 72, नंबर ऑफ प्रोपेलर्स 3, मैक्सिमम स्पीड इज डाइव सेट 9 नॉट्स, और ऑलमोस्ट सारी चीज़ें इसमें दे रखी हैं। ये देखिए मेकिंग ऑफ पूरा म्यूजियम है, कैसे मेटल स्ट्रक्चर्स को वेल्ड किया गया बोथ साइड्स सबमरीन में ताकि ये सपोर्ट दे ज़मीन से। फिर उसके बाद बॉल्स वगैरह, रिंग्स वगैरह वेल्डेड किया गया प्रेशर होल से सबमरीन को ताकि वो रशियों से रखा जाए। एरिया ऑफ अप्रॉक्सीमेटली मीटर्स विद डेप्थ ऑफ 4 मीटर्स वाज डग ऑन टू द बीच टू बिल्ड अ कॉन्क्रीट फाउंडेशन फॉर प्लेसिंग द सबमरीन। उसके बाद उसको सबमरीन को बीच पे टग से खींच के लाया गया, फिर सबमरीन को पुल करके देखिए शोर पे किस तरीके से खींच के विद द हेल्प ऑफ जेसीबी सब चीज़ लाया गया है। फिर देखिए इसको फॉरवर्ड पार्ट को तरीके से के देखिए ये इसका किस तरीके से सैंड वॉज डन पाइल्ड अप ऑन द बोथ साइड्स सबमरीन यूजिंग अर्थ मूवर्स टू प्रिवेंट इट टिल्टिंग टू द अदर साइड, ताकि नहीं सब साइड से यहाँ पे बालू दिया गया था इन सब से हैवी मूवर्स से, बैकहो लोडर्स वगैरह से। फिर इसको मोटर्स वगैरह से खींच के मशीन से इसको यहाँ पे पोजीशन किया गया था कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर पे। फिर सारे को यहाँ पुली वगैरह जो लगाया गया था ताकि कोई बार वगैरह आया तो ना उठे, सब तरीके से वेल्डिंग करके यहाँ पे फिक्स किया गया। सबमरीन हैड टू रेस्ट ऑन द फाउंडेशन अहल एंड डैमेज एट वेरियस लोकेशन, तब तक वो बहुत बार जगह पर लोकेशन तो डैमेज हो चुका था इतने जगह पर लाने में और सीमेंटेड जगह पर,
फिर वो सभी को प्लेट्स लगा के रिप्लेस किया गया, नए प्लेट्स से सबको बनाया गया। एंड ओवरव्यू ऑफ द लाइफ इन अ सबमरीन, हैव यू हर्ड ऑफ लिविंग अंडर वाटर फॉर डेज टुगेदर? वेल, अ सबमरीन डज इट। हाउ डज ही डू दैट? द सबमरीन हैज़ टू स्टील हल्स, द प्रेशर हल एंड आउटर हल। ऑल द पर्सनल इक्विपमेंट्स, वेपन्स एंड स्टोर्स आर लोकेटेड इनसाइड। ये मैं आपको फिर से सुना दूंगा, मैं इसका एक फोटो ले लेता हूँ। देखिए, इवोल्यूशन ऑफ द इंडियन नेवी सबमरीन। आप तो हम लोग बात कर लेते हैं मेकिंग ऑफ दिस कुलसुदा म्यूजियम। ये तो डीकमीशन हो गया, बट ये समुद्र के नीचे बहुत पे था, वहाँ से कैसे खींच के निकालना, किस तरीके से बनाना, क्या क्या कष्ट आए, क्या यूज़ हुई, वो आपको बताते हैं। तो सबसे पहला जो आप देखेंगे इसमें, नंबर वन, मेटल स्ट्रक्चर्स वर वेल्डेड ऑन टू बोथ द साइड्स ऑफ द बॉटम ऑफ द सबमरीन सो एज टू प्रोवाइड सपोर्ट फ्रॉम द ग्राउंड। तो ग्राउंड से किसी को बालू में धंसा हुआ खींच के निकालने के लिए वहाँ पे मेटल स्ट्रक्चर्स को वेल्डिंग किया गया इनके बॉडीज़ पे, ताकि कि किसी तरीके से हम उन्हें सिक्कर लगा के उससे खींच के ला पाए। फिर आई बॉटल रिंग्स वर वेल्डेड ऑन टू द प्रेशर हल ऑफ द सबमरीन टू इनेबल इट टू बी पुल्ड बाई वायर रोप्स। फिर उसी में आई बोल्ट की तरह उस पर चीज़ों को वेल्ड किया गया, ताकि उसको वही रिंग से खींचा जा पाए सिक्कर से। फिर तीसरे नंबर पे, एरिया ऑफ अप्रॉक्सीमेटली 90 meters into 4 meters विथ अ डेप्थ ऑफ 4 meters वॉज डग अप ऑन द बेंच ऑफ द टू बिल्ड अ कॉन्क्रीट फाउंडेशन फॉर प्लेसिंग द सबमरीन। अब जहाँ पे सबमरीन को रखना था जिस बीच पे, वहाँ पे उसके हिसाब से 90 meter लंबा, सोचिए कितना लंबा होता है 90 meter, 90 मतलब अप्रॉक्सीमेटली 300 feet के आसपास, 90 meter चौड़ाई 4 meter मतलब मोर देन 12.5 feet से ऊपर हो गए, और उसमें 4 feet 4 meter मतलब 12 feet डेप्थ के हिसाब से, बिकॉज इसकी वजन इतनी ज़्यादा होती है कि उसके हिसाब से इसको बनाया गया फाउंडेशन जहाँ पर कि इसे रखा जा सके। इसके बाद चौथे नंबर में आप देखेंगे कि सबमरीन को बीच तक टक करके, जैसे टग ऑफ वॉर्स उन्होंने देखते हैं जो करके, दूसरे शिप से खींच कर किसी तरीके से पहले टच तक लाया गया है। देखेंगे उसके बाद सबमरीन तो पानी तक तो किसी तरह टग ऑफ से खींच के ले आए हम लोग उसको। अब उसके बाद आया बालू में खींचने का, इतना भारी ना चीज़, और नीचे से पतला ऊपर से चौड़ा, उसे कैसे बनाया जाए। तो खींचा गया उसे हाइड्रोलिक रेंच से, जो कि रस्सी लेके खींचा गया। बट अगेन वो उसका जो सामने का पार्ट था, अगर आप 6 नंबर में देखेंगे, जो सामने का उसका पार्ट था वो जाके किसी तरीके से फंस गया बीच में, कहीं पे पत्थर, कहीं पे बहुत ज़्यादा बालू, तो उसमें खींच नहीं पाया, उतना प्रेशर नहीं लग रहा था। तब फिर जाके उसमें क्या किया गया कि उसको एक साथ ही नीचे उठाया गया बालू से खींच के जो फंसा हुआ था, और फिर उसको खींचते थे, फिर वो दब जाता था, फिर उसे उठाते थे, फिर खींचते थे। तो बहुत ही मेहनत लगा है उसे यहाँ तक लाने में। देखिए किस कष्ट से, सिर्फ एक म्यूज़ियम बनाने के लिए, सिर्फ आपको और हमें दिखाने के लिए क्या लाइफस्टाइल होता है और कैसा एक सबमरीन होता है। बिकॉज़ अगर मेरी भी बात करें, बहुत जिज्ञासा थी इस धूप में, इस गर्मी में, मुझे हुआ कि नहीं जाके किसी हाल में हम वाइजैक गए, समय निकाल कर इस INS सूरज जो लिखा रहता है उसको सबमरीन में देख रहा था, मैं इतने बार क्रॉस कर रहा था, मुझे था कि किसी हाल में ये सबमरीन मुझे देखना है। एक बार जब बालू में आधा खींच लिया गया तो फिर बहुत परेशानी होने लगी। आप देखेंगे 7 नंबर फोटो में कि आधा जैसे वो पानी में आएगा तो इतना ऊपर से चौड़ा कि किसी ना किसी एक साइड वो बार बार टिल्ट हो जाए। खींचने में भी किसी एक साइड प्रेशर कम ज़्यादा, बिकॉज किसी कैलकुलेशन से तो एग्जैक्ट मिड पॉइंट्स पे लगे नहीं थे, कहीं पे भी लेफ्ट राइट, और लगने के बावजूद भी ये प्रॉब्लम्स होनी थी। कभी बालू किसी साइड आपको पुश करे, किसी साइड बालू ज़्यादा है, किसी साइड कम है, या आपने जब उसे ऊपर लिफ्टिंग किया उसमें बालू आगे पीछे हो जाए। तो इसमें साइड से अर्थ मूवर्स मतलब JCB जैसी ना, JCB इज़ अ कंपनी, सॉरी, बैक हो लोडर्स और बाकी सब तरह की चीज़ों के हिसाब से, तो सब साइड से उसमें बालू दिया गया, ताकि कि सबमरीन पलटे नहीं।
उसके बाद आठवें नंबर पे आप देखेंगे कि एक बार जब आया तो विंच मशीन्स, जो कि हाइड्रोलिक मशीन जिससे कि रस्सी से इन्हें खींचा जा रहा था सबमरीन्स को, उनका पोजीशन चेंज किया गया बिकॉज अब तो ये बहुत सामने आ चुके थे, ऑलमोस्ट सच चुके थे उस मशीन्स के। उसके बाद इन्हें किसी तरीके से पुश करके एक राइट में किया गया, राइट साइड में, ताकि ये रोड का पैरेलल जस्ट इसके साइड में रोड है, बहुत ही सुंदर बेहतरीन रोड है, अभी आगे आप हम दिखाएंगे भी, तो उसी रोड के साइड में ये एकदम पैरेलल उसके लगाए ताकि आप जब भी जाए आते जाते, जैसा मैंने बोला को मैं आते जाता हमेशा ये देखता था, तो मुझे होता था कि सबमरीन एक बार चल के देखता हूँ ये सबमरीन कैसा है। तो ये अट्रैक्शन भी है और जिसके वजह से कि वो बनाया गया है, ये आपको सबमरीन का ऊपर का हिस्सा हमेशा दिखता रहता है रोड से आते हुए। अब आपने देखा कि यहाँ तक राइट साइड में कॉन्क्रीट पे पुश करके किसी तरीके से सबमरीन को लगा दिया गया है, सारी अट्रैक्शंस हो गई हैं, बहुत कष्ट हुआ, कुछ कुछ पार्ट्स डैमेज भी हुए, बट किसी तरीके से उस सबमरीन को खींच खाच के हम लोगों ने यहाँ पे पोजीशन तो किया है। बट अब इसे परमानेंटली यहाँ पे टिके रहना, इतना एक्सपेंसेस और इतना कष्ट और इतना समय लगने के बाद हमें ये तय करना है कि कम से कम ये यहाँ पे हमेशा के लिए लगा रहे, कभी किसी प्रकार की कोई परेशानी ना आए और ये लंबे समय तक रहे, ताकि ये बहुत आने वाले भविष्य लोग भी इस सबमरीन को देख पाए, बिकॉज हमेशा हर सबमरीन को इस तरीके से लाना में एक्सपेंसेस और बहुत ज़्यादा ईजी भी नहीं है। तो देखिए, जो आप 9 नंबर पे देखेंगे कि पूरे के पूरे सबमरीन को लिफ्ट किया गया ऊपर, हाइड्रोलिक हुक्स को प्लेस करना था वहाँ पे, ताकि एक रबर पैच वहाँ पे लग सके फाउंडेशन और कील के बीच में, कितने लोग इसके ऊपर जाएंगे करेंगे, इतनी सारी चीज़ें होंगी, तो एक सपोर्ट रहे, बहुत हार्श ना हो और वो नीचे की चीज़ें टूटे नहीं। और आप 10 नंबर में देखेंगे कि साइड में अब तो यहाँ पे पोजीशन भी हो गया, सब चीज़ें हो गई, समुद्र किनारे हैं, हमेशा ही तूफान आते रहते हैं, नेचुरल कैलमिटी जैसी चीज़ें भी आती हैं, थंडरस्टॉर्म्स तो बहुत ही कॉमन है, तो यहाँ पे कॉन्क्रीट से लगा के नीचे तक और उसके हल में करके, ताकि वो कि कभी रोल ओवर ना हो पाए कभी एक साइड में, तो उसके लिए इसमें सब चीज़ लगाया गया, जो कि वेल्डिंग किया गया कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर से और सभी चीज़ों में, ताकि कभी रोल ओवर ना करे किसी एक साइड में ये सबमरीन। अब जब तक यहाँ पे सबमरीन लग गया, तब तक यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें इनकी टूट फूट हो चुकी थी, सबको रिपेयर किया गया, सबको लगाया गया, और फिर ये 9 अगस्त 2022 को उस समय के CM उत्तर प्रदेश के चंद्रबाबू नायडू जी ने इसका उद्घाटन किया, और ये RDA को ये जो पूरा प्रोजेक्ट था ऑलमोस्ट अप्रॉक्सीमेटली 6 करोड़ का प्रोजेक्ट था, ऑलमोस्ट एक साल लगा, और यह प्रोजेक्ट फिर बाद में VMRDA को दे दिया गया, ताकि इसके मैनेजमेंट और सब चीज़ों को देख देख किया जा सके। और नॉर्मली दिन शाम को 4 से 8 पब्लिक के लिए खोला जाता है, संडे को सुबह 11 से रात के 8 बजे तक होता है, और मंडे नॉर्मली एक ऑफ डे होता है इनका, जो कि मेंटेनेंस के लिए होता है। तो ये पूरे वर्ल्ड में दूसरा रैंक पाया जाता है, और पूरे एशिया में यह एकमात्र ऐसा है, और पूरे वर्ल्ड में इसकी रैंक 2 है, और उसे आज तक का वन ऑफ द सबसे सक्सेसफुल डिज़ाइन सबमरीन का कहा जाता है। एंड ऑलमोस्ट 31 ईयर्स सर्विस के बाद भी आज तक भी इस रशियन डिज़ाइन को यहाँ पर लगा के रखा गया है, 2002 से अभी 2024, ऑलमोस्ट 22 ईयर्स ये अब समुद्र के बाहर भी है और अपनी सेवाएं दे रही है, यहाँ पे हमेशा यहाँ से फ्लोटिंग रहती है। और ये हम लोग अब यहाँ, ये इसका एंकर रहा, और यहाँ हम लोग अब करने जा रहे हैं एक बार टिकट। देखिए, नेवल सबमरीन म्यूजियम कुरसुआ, डेडिकेटेड टू द नेशन, श्री एन चंद्रबाबू नायडू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ आंध्र प्रदेश, 2002 में हो गया ये। हम लोग इस साइड से जा रहे हैं सबमरीन के अंदर, ये देखिए बीच, ये इसका बैटरी सेल्स कैसा होता है देखिए यूपी की, और ये देखिए मिसाइल्स, इसके अंदर के मिसाइल्स को बाहर निकाले, टॉर्पेडो जिसको कहते हैं, उसका अभी आपको क्लोजअप वीडियो भी दिखाऊंगा। ये रहा, देखिए यहाँ पे शायद कैमरा करने के लिए
आपको टिकट्स नीचे थे जो लिखा हुआ था, हम नॉर्मली हमने टिकट नहीं लिया था और मैं वीडियो बना रहा था तो इन्होंने रोका यहाँ पे, और हम फिर वापस गए, वहाँ से हमने टिकट लिया और फिर वापस आए। इसी बहाने हमने नीचे के भी और चीज़ें जो पहले हमें जूम करके बाद में सोचा था वो दिखाएंगे, टॉर्पीडो वगैरह वो पहले कर लिया है और उसके बारे में बात करते हैं, फिर वापस आएंगे सबमरीन के अंदर टिकट लेकर। अब आपको बताता हूँ इसके जो पार्ट होता है इंडिकेटर बॉय के बारे में। ये इंडिकेटर बॉय इज़ द ओनली मोड ऑफ कम्युनिकेशन टू एंड फ्रॉम अ सनकन सबमरीन लाइंग एट द बॉटम ऑफ द ओशन। द सबमरीन इन डिस्ट्रेस रिलीजेज द इंडिकेटर बॉय विच इज़ अटैच टू हर। द बॉय फ्लोट्स ऑन द सर्फेस ऑफ द वॉटर एंड इमिट्स अ फ्लैशिंग सिग्नल बाई लाइट ब्रेकॉन एंड ट्रांसमिट्स SOS ऑन रेडियो फ्रिक्वेंसी टू इंडिकेट द पोजिशन ऑफ द सनकन सबमरीन। द फ्लोटिंग बॉय इज फिटेड with a telephone for communication and also guides the rescue bell from a rescue ship. It also provides facility to supply high pressure air and emergency electric supply to the distressed submarine. The indicator buoy belongs to INS Khandevi. तो इसमें जो बताया गया है, ये जो INS indicator buoy जो दिखाया गया है ये INS Khandevi का है, शायद इसका damage हो गया हो या जो भी reasons रहा हो। तो ये इंडिकेटर बॉय होता क्या है, ये एक लौता ऐसा है जिससे मोड ऑफ कम्युनिकेशन होता है, जो सबमरीन डूब चुकी होती है एकदम समुद्र के नीचे तल पे चली जाती है तो उसका लोकेशन ट्रेस करने में सिर्फ यही सबसे ज़्यादा काम आता है। ये खुद को रिलीज़ करता है और जाके ये सतह पे तैरने लगता है, वहाँ से एक रेडियो फ्रिक्वेंसी जाके ये रिलीज़ करता है SOS मैसेजेस। इसके पास एक इमरजेंसी में आपको वहाँ पे सेवाएं देने के लिए इमरजेंसी में आपको हाई प्रेशर नॉर्मल एयर भी मिलेगा और इमरजेंसी इलेक्ट्रिक सप्लाई भी ये देता है। ये है इंडिकेटर बॉय, फिर ये है टॉर्पेडो, ये देखिए। तो अब हम बात करते हैं टॉर्पिडो की। इट इज अ लीथल वेपन ऑफ अंडरवाटर किलर सबमरीन इज अ टॉर्पिडो। द सबमरीन इज लोडेड विद 22 टॉर्पिडोज टू फायर फ्रॉम 6 ट्यूब्स इन फ्रंट एंड 4 ट्यूब्स फ्रॉम द बिहाइंड। द टॉर्पिडो इज फायर्ड इनटू द वाटर यूजिंग हाई प्रेशर एयर। दिस इज अ हेवी वेट एंटी सबमरीन टॉर्पिडो which is fired against a submerged enemy submarine. The torpedo is electrically propelled, the power source being a series of batteries located inside the torpedo. CET-53mm has a substantial range and can travel to great depths in pursuit of enemy submarine. The torpedo is guided towards the target by sonar mounted on the torpedo head. This torpedo carries sufficient explosives to power the torpedo and to destroy the enemy submarine एंड द शिप। तो ये जो है टॉर्पिडो, ये सबसे बहुत ही खतरनाक एक वेपन है जो कि अंडर वाटर पानी के अंदर जाके जो सबमरीन्स को डैमेज करता है, इसे टॉर्पिडो कहते हैं। ये 22 टॉर्पिडो एक सबमरीन में लगा होता है जिसमें कि 6 सामने में और 4 ट्यूब्स पीछे में लगे होते हैं। ये जो हाई एयर प्रेशर को यूज़ करके इसको फायर किया जाता है, ये बहुत ही भारी होता है और ये किसी भी सबमरीन सबमर्ज मतलब जो भी पानी के अंदर जो सबमरीन है उसको मारने के काम आता है। ये इलेक्ट्रिकली प्रोपेल्ड होता है, ये चलता है, इलेक्ट्रिक से चलता है, जिसका पावर सोर्स इसके अंदर में पावर के लिए बैटरी लगा होता है जो कि CET-53mm का होता है और इसमें सब्सटैंशियल रेंज होता है, अच्छा खासा दूर ट्रैवल कर सकता है और इसको गाइड किया जाता है जो आगे में इसके सोनार लगे रहते हैं। ये अपने एनिमी सबमरीन को मारने के लिए बहुत दूर तक जा सकता है, उन्हें ट्रेस करने के लिए सोनार के द्वारा ये करता है और ये इसमें सफिशिएंट एक्सप्लोसिव होता है कि पूरे के पूरे सबमरीन या पूरे पूरे शिप को ये डैमेज कर सकता है। तो सबमरीन को अगर युद्ध करना हुआ तो इसका सबसे ख़तरनाक चीज़ ये टॉर्पिडो है, यही है जो सामने वाले चीज़ों को, इसके पास माइंस भी होते हैं जो कि आके लग जाते हैं और कोई भी वहाँ से अगर शिप क्रॉस करती है जैसे टच करती है वो ब्लास्ट करता है, बट मेन ख़तरनाक चीज़ ये है जिससे हम अटैक करते हैं और 22 मतलब गोले समझिए या तोप के गोले जो भी समझिए उसमें 22 होते हैं
एक बार में आप पीछे से आगे में 6 लगाने का पोजीशन, पीछे में 4, और टोटल 22 टॉर्पिडोज इसमें लोडेड रहते हैं। क्योंकि एक बार में नॉर्मली नीचे जाकर ये आप 48-72 घंटे के लिए ही होता है बहुत लंबे, तो इसलिए इट्स सफिशिएंट इनफ। और उसके अलावा ये जो है टॉर्पिडो, अगर आपको इसके बारे में डिटेल्स देखना है तो आप देख सकते हैं गाजी अटैक करके एक मूवी है, किसी वेब सीरीज या मूवी है, अब तो बहुत सारे पे है, एक बार इसको ज़रूर देखिए। और आपको जैसा कि हमने बताया, हम चले गए थे यहाँ से वापस टिकट लेने को, ये जस्ट एंट्रेंस के पास लगा था, तो शुरू में मैंने पूरी वीडियो नहीं बनाई थी, इसी बहाने अब हमने, हमें रोका गया वीडियो करने से, हमने वीडियो के लिए कैमरे का टिकट भी ले लिया है और ये वीडियो आपको दिखाया। अब हम फिर वापस चलते हैं अंदर। ये यहाँ पे टॉर्पेडो ट्यूब्स तो है, एक ही टिकट है, एक ही फोन से होगा। चलो मान लो भाई, हाँ देख के सब जगह सर का हाइट, यहाँ पे हाथ वाथ वॉश करने के लिए स्पेस है। ये भी एंट्री इन कंपार्टमेंट 2, इसको नीचे रखो। यहाँ से ये पिस्टल है, यहाँ पे मेन कैप्टन का रूम है, ये कैप्टन्स केबिन। चलो दिस इज, ये है कौन, दिस इज MG-10 सोनार सेट, यहाँ से ही सारा चीज़ कमांड होता है। और ये देखते हैं यहाँ पे लोगों को रेस्ट करने के लिए, बिकॉज दिन भर रहता है, 72 क्रू मेंबर्स हैं ऑलमोस्ट, सबको रेस्ट करने के लिए। ये है वॉशरूम एक पीने के लिए, दिस इज अगेन स्टारबोर्ड साइड केबिन एकोमोडेशन फीसेस का। चलिए ना, ये है चार्ट हाउस, मेन नेविगेशन कॉम्प्लेक्स, किधर जाना है सबमरीन को, नेविगेशन होता है उधर से। चलो, हाइट्स बहुत ही कम है, झुक के चलना पड़ता है। कितना कॉम्प्लेक्स सिस्टम है ये, कितनी सारी यूनिट्स, कितनी सारी चीजें लगी हैं कि, तो यहाँ पे मतलब हैट्स ऑफ टू द इंजीनियर्स, इवन कहाँ क्या चीज लगा रिपेयरिंग करने में, तो हालत खराब। और मानिक बोला क्यों नहीं चलता इस कंपार्टमेंट फ्यूज बोर्ड्स, इस कंपार्टमेंट नंबर 4, ये देखिए दिस इज रेडियो रिसीवर्स, इंटरकॉम। चलो ये क्या है, ऐसा सेलर्स मेस, yeah maybe, please see what is this must be tent provisions, consumed in prolonged sailing, and if that at this ship's gallery, kitchens of submarine, oh it is being cooked, oh gallery kitchen, fuel level indicator, चप्पल गया इनका, हाँ चप्पल लगी थी इनका, चप्पल बनी इनको। वी आर नाउ इनटू कंपार्टमेंट नंबर 5, यहाँ पे हाइट ठीक ठाक है। कार्बन मोनोऑक्साइड फिल्टर,
डीजल, मेन डीजल, सेंटर इंजन, इमरजेंसी फूड कंटेनर कंटेन्स टिंड एंड ड्राई राशन फॉर 3 डेज टू बी यूज्ड इन इमरजेंसी, ओनली 3 डेज. Going to compartment number 6. ये पूरे को different compartments में बांटा गया. इधर. Both leads to the same place. हाँ आलो आलो. Let's switch. कहाँ बंद है? इधर ही. Okay. ये again wash space है. ये देखिए वाटर क्लोजेट, पे हाइक पे है. बी केयरफुल विथ योर हेड्स. दिस अगेन कंपार्टमेंट नंबर 7. ये बहुत ही हॉट है, यहाँ पे नॉन एसी. इस साइड से भी आपको और सारे टॉर्पिडोज आप यूज कर सकते हैं. So coming out and look at this. This is the beach. Sir, just one photo. अरे यहीं तक. This battery cell UPG 125. This underwater plastic glass cell is specially designed for the use on submarines. This is the only source of electrical energy for a fully submerged vessel. This submarine has 4 battery storage pits and houses a total of 448 such cells. The capacity of each cell is a whopping 12,500 Ah. Chemically, this cell acts like any other lead acid cell. The cells are charged by 3 diesel generators fitted in the engine room. The generators cannot be used when submerged due to scarcity of oxygen, and hence these batteries are charged when the submarine is on the surface or during snorting. When cells are fully charged, the submarine dives using power of batteries and can remain submerged underwater for many hours. The original Russian cell was SU-448, and this is an indigenized cell type 41, weighs 652 kgs. तो आपको बता दूं कि 652 kg का ये अब बैटरी है. जो शुरू में लगा था वो SU-448 बैटरी हुआ करता जो रशिया के द्वारा था, बट ऑफ लेट इसे फिर चेंज करते हुए अपग्रेड करके हम इस पर आ गए. ये जो पूरा होता है टोटल 448 सेल्स होते हैं इस बैटरी में, और ये 12,500 Ah का होता है. ये नॉर्मली जो भी लेड एसिड बैटरी होती है उसी की तरह होती है. और इसमें जो ये चार्ज होते हैं, ये यहाँ पे जो जनरेटर फिट होते हैं इंजन रूम में, 3 डीजल जनरेटर्स होते हैं. बट ऑक्सीजन की कमी की वजह से एक बार जब सबमरीन पानी के अंदर होती है तो आप उसको चार्ज नहीं कर सकते हैं. तो ये वापस जब ऊपर सतह पे आती है, या फिर आपको शुरू में मैंने बताया था स्नॉटिंग मतलब जहाँ पे कि सिर्फ थोड़ा सा इस सबमरीन का हिस्सा पानी के ऊपर होता है जहाँ से कि ऑक्सीजन ये ले पाए, और वो सिर्फ वही करने के लिए आता है, सिर्फ लेके और फिर जनरेटर अपना चार्ज करके फिर चला जाता है. फिर ये लगभग 2 दिनों तक के लिए नीचे रह सकता है. सो ये है, आप देख सकते हैं ये अपने आप में बहुत बड़ा है. पूरे सबमरीन का व्यू ही बहुत बड़ा है. बैटरी सेल UPG 125. अब ये देखिए, सो दिस इज द सबमरीन. जा ही नहीं सकते, नहीं चल सकते बेटा हम लोग उसमें. वो सिर्फ जो सेलर्स होते हैं ना, जो इस पर ट्रेंड होते हैं, वही जा सकते हैं. इस पर नहीं जा सकता, हर आम आदमी इतने पानी में नहीं रह पाएगा ना. क्या मैं? नहीं बेटा, मैं भी नहीं रह पाऊंगा. तू जाएगा?
इसके लिए ट्रेनिंग लेनी पड़ती बेटा। High pressure air bottle. The high pressure air bottle is one of the important parts of the submarine. High pressure air is charged in the bottle up to 200 kg per centimeter square and capacity up to 400 liters. 54 bottles will be placed and secured below the casing between pressure hull and outer hull. Before submarine proceeds to sea, all the bottles will be fully charged by using compressors. Even at sea, also, these bottles can be charged when submarine on surface. The high pressure air is utilized for blowing the ballast tanks, firing the torpedoes and other pneumatic tools. Always the high pressure air to be maintained in the bottles for ready use because the high pressure air is lifeline for the submarine. So, ye jo aap bottle dekh pa rahe hain, ye high pressure air bottles hai. जो कि एक आप तो अगर देखें रॉ तरीके से तो ये जो सिलेंडर्स आजकल अपने पास रहते हैं जो पतले वाले वो सिलेंडर्स की तरह भी हैं ये, और ये कहीं पे भी ये प्रेशर लगाते हैं 200 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से और 400 लीटर तक की कैपेसिटी होती है और जो 54 बॉटल इसमें प्लेस किया जाता है। ये सारे एयर प्रेशर्स काम आते हैं आपको जो भी बलास्टिक यूज में और दूसरा जो भी टॉर्पिडोज हम जो फायर करते हैं वो इसी प्रेशर से होता है। और ये कभी भी बीच में जब हम स्नॉटिंग के लिए या चीज़ों के लिए ऊपर आते हैं तो इन्हें वापस चार्ज किया जाता है। और सबमरीन का ये सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है, इसके बिना सबमरीन का एक समझिए कि नीचे में एयर हाई प्रेशर ही लाइफ लाइन है आपका सबमरीन के अंदर, इसलिए इसको कंटिन्यूसली हमेशा चार्ज करते रहना है और चार्ज हाई प्रेशर पर ही रहती है। फिर ऊपर जाते हैं तो चेक करके सारे को हमेशा रेडी रखना है। हम तो नहीं जा सकते बेटा, वो सारे लोग जो ट्रेनिंग किए हैं वही। अब अच्छा फ्लाइट आप हमें उड़ाते हैं क्या? एरोप्लेन जो ट्रेंड है वही उड़ा सकते हैं। आप देख पा रहे हैं मानविक बहुत ही टेंशन में है, उसे सबमरीन में ही रहना है, पर मैं उसे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इसी बीच एक अलग दूसरे बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट पर हम आते हैं जो एक सबमरीन में लगा होता है, रिफ्लेक्टर या जो सोनार सिस्टम। यही एक चीज़ है जिसके थ्रू सारा इसका आँख नाक कान सब चीज़ जो है एक सबमरीन का यही होता है। तो आइए इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं और देखते हैं। तो सोनार इज़ द अंडर वाटर साउंड डिटेक्टर ऑन बोर्ड सबमरीन एज इट इज़ कॉल्ड द आईज एंड ईयर्स ऑफ द सबमरीन। दिस रिफ्लेक्टर इज फिटेड विथ अ ट्रांसड्यूसर। अप्रॉक्सीमेट वेट ऑफ द रिफ्लेक्टर इज 300 kgs एंड ऑपरेट्स हाइड्रोलिकली। द रिफ्लेक्टर कैन टिल्ट एंड ट्रेन ऑन आइदर साइड एंड इट्स ट्रांसड्यूसर ट्रांसमिट रिसीव एंड साउंड सिग्नल्स टू डिटेक्ट द टारगेट। द सोनार सिस्टम कैन बी ऑपरेटेड अप टू मैक्सिमम डाइविंग डेप्थ। तो ये किसी भी मैक्सिमम डाइविंग डेप्थ तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो वजन होती है ये 300 kg होती है, और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये सबमरीन का आँख और कान दोनों होता है, और इसमें ये किसी भी साइड से इसको ऑपरेट हाइड्रोलिकली करते हैं, और ये रिसीव करने के लिए और सिग्नल्स छोड़ने के लिए काम आता है सबमरीन का। सब सी हैरियर म्यूजियम, यहीं पे भी हम चल रहे हैं सबमरीन। अब जस्ट रोड के उस पार है सी हैरियर म्यूजियम विच इज मेंटेन बाय VMRDA। पूरा जो है ये VMRDA करता है। VMRDA इज विशाखापट्टनम मेट्रोपॉलिटन रीजन डेवलपमेंट अथॉरिटी, और आपको अब हम यहाँ लेके चले। सबमरीन अपना आया रोड क्रॉस करना है इसी में। यहाँ पर भी एंट्री पॉइंट्स है, एडल्ट 70 रुपीज, चाइल्ड भी 10 इयर्स 40, स्कूल चिल्ड्रन ग्रुप 20, टूरिस्ट ग्रुप 50, वीडियो कैमरा 200, इंटीग्रेटेड टू म्यूजियम्स फॉर एडल्ट 100, इंटीग्रेटेड टू म्यूजियम्स फॉर चिल्ड्रन 60। इसमें दो म्यूजियम है।
ये देखिए बहुत ही बेहतरीन डिपिक्शन किया गया यहाँ पे। ये पूरा विशाखापट्टनम आरके बीच का है। ये जो आप देख रहे हैं सबसे पहले ये सी हैरियर म्यूज़ियम जहाँ हम हैं, ये है एयरक्राफ्ट म्यूज़ियम जो कि यहाँ से निकलने के बाद हम जाएंगे, जो कि जस्ट इसके एडजेसेंट में है। और ये देखिए सबमरीन कुसुरा, जिस पे कि हम लोग अभी जहाँ की पूरी वीडियो बना के अब आपको हम लोग आगे हैरियर तक पहुँचे हैं। Nice depiction. Kites, rotor wings, hot air balloons, lighter and air, Wright brothers, ये पूरा कैसे कैसे एविएशन इंडस्ट्री डेवलप किया है। फिर वर्ल्ड वॉर वन में मिड विक विक्टोरियल ये कैसे आया, फिर बिटवीन द वर्ल्ड वॉर्स 1918 to 1939, फिर पाइनियर एरा, पोस्ट वॉर एरा 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 1945 to 1979 तक में ये सब चीज़ें डेवलप हो गई थी। और फिर उस समय यह भी सैटेलाइट पे गया था, तो ये सब चीज़ें देखिए। फिर वर्ल्ड वॉर टू जो था उसमें ये हुआ, ये पहले मैंने बता दिया। फिर ये डिजिटल एज आया 1980s में, तो फिर इसमें डिफरेंट फ्लाइट एयरक्राफ्ट डिज़ाइन और मैनुफैक्चरिंग डिज़ाइन बहुत सारे डेवलपमेंट्स हुए। और फिर ये F-16 और फाइटिंग फाल्कन, एंड अब ये एयर ड्रैग को रिड्यूस करते हुए कमर्शियल एयरलाइनर्स में भी यूज़ हो रहे हैं 21st सेंचुरी में। ये देखिए अब तो हम लोग अपने ऊपर है कि वाटर प्रेशर से भी ये सब चीज़ करते हैं, और हवा में खाने वाले F-2 रैप्टर है, लाइट कॉम्बैट एयरफोर्स तेजाज है। और अब तो 2021 में हम मार्स पे भी गए हैं, मंगलयान चंद्रयान 2 और चंद्रयान 3 है। इसमें चंद्रयान 3 नहीं है, बट अभी जस्ट फिलहाल चंद्रयान 3। पेगासस जिसके ऊपर के पेगासस एंड द हैरियर जेट इंजन। Does white tiger depict the white tiger, the men in the mascots? देखिए बोल भाई ये तुम्हें, तो ये एविएशन एयरक्राफ्ट इन्वेंट्री कैसे कैसे हुआ उसके बारे में लिखा है। इतने डिटेल शायद सबके लिए बोरिंग हो जाए, और मेरे लिए पढ़ना बहुत टफ है, इसके मैंने फ़ोटोज़ क्लिक कर लिए हैं। मैं इसे मैं यहाँ पर पढ़ूँगा। और ये यहाँ पे 11th चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल राधाकृष्ण हरी राम थेलानी, फिर 18 चीफ ऑफ द स्टाफ, ये 1987 तक थे, ये 31st July 2004 to 30th October 2006 तक थे। प्रेजिडेंट्स कलर्स एनएस हंसा, ये 19th 24th, और ये देखिए दिस इज टेल हुकर्स सी हॉक। ये बताया ना आपको, देखिए अंदर में बैठा है और ये वहाँ से लैंड करके सीधा ऊपर जू करके जाता है। ये फाइट करता है, इसके अंदर बॉम्ब्स होते हैं, ये सिर्फ एक आदमी उड़ाता है इसको नहीं, ये उस नेवी के ऊपर देखो नेवी से लैंड करता है ना, इसे दिस अ पार्ट ऑफ द नेवी। ये समुद्र से ही समुद्र तल पे है ये बेटा सी हैरियर। डोंट टच एनीथिंग। सबका डिफरेंट पार्ट्स देखो, ये देखिए इससे राजीव गांधी, ये दिस इज मिग निकोयान मिग 29K। देखिए ये अंदर का ये रडार कंट्रोल ग्रिप है, इससे ये रडार कंट्रोल ग्रिप, ये यहाँ पे INS हंसा, ये सब शेप है, इसलिए इस तरीके से नाम देते हैं लोग। पायलट्स कंट्रोल कॉलम है, ये सारी चीज़ें
और ये देखिए मार्टिन बेकर MK10 इजेक्शन सी। ये जब आप लास्ट में चुकी ये वॉल होते हैं, कहीं क्रैश हो रहा है या आपको मिसाइल लग गई है आप, तो आपके ये जो सीट्स हैं ये इजेक्ट हो जाते हैं। ये देखिए ये देखिए हाँ ये देखिए ये इसको किस तरीके से यहाँ पे पिक्चराइज किया गया है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से। ये पूरा शिप वैसे बनाते तो और भी शायद मज़ेदार होता, छोटे बच्चों को समझाने के लिए बहुत इजी होता। दिस इज अ गुड प्लेस। लिमिटेड अपग्रेड ऑफ सी हैरियर्स / इंडक्शन ऑफ सी हैरियर्स इन इंडियन नेवी। टूटी थोड़ी है, जो कहीं पे कुछ प्रॉब्लम होता है ना टूटती है, ऐसे थोड़ी टूट। आजा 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 डीमिनरलाइज्ड वाटर टैंक्स। ये होवर्स देखिए ये क्या है, चूंकि लिखा नहीं है इसलिए स्टिल डोंट नो। वाओ मानने के देखो क्या दिख रहा है, चलो दिखाता हूँ। फीडिंग रूम भी है यहाँ पे, अगर आपको आना है बच्चों को किसी को फीड कराना है तो एक फीडिंग रूम भी बना है। ये प्रोजेक्ट है शो के बेटा पेगासस नाइन, ये सब मेरे भी समझ से बियॉन्ड है। और ये देखिए रोल्स रॉयस पेगासस इंजन, इंजन तो ऑब्वियसली जो फ्लाइट्स में रॉयल्स रॉयस के लगते हैं ये जानकारी तो है बट। और ये देखिए अच्छा इधर से है HP कंप्रेसर रोटर है ये, ये देखो ऊपर ये लगता है ओरिजिनल लगाया। देखिए ये सारे कंप्रेसर रोटर्स हैं, द फर्स्ट ये लार्ज फैन ब्लेड्स ऑफ दिस रोटर हेल्प्स इन ड्रॉइंग दिस इट इज। अच्छे से इन्होंने सिर्फ यहाँ पे स्लोप से इस तरीके से आना है, बहुत आपको सीढ़ियाँ भी नहीं चढ़नी है। ऐसे लिफ्ट लगा है फॉर डिसेबल्ड पीपल, को दिखाता हूँ। और ये देखिए ये ओरिजिनल बहुत ही तीन तरीके से, मुझे लग रहा है ये ओरिजिनल ही है बिकॉज जिस तरीके से इसे ऊपर से हैंग किया गया जो साइजेस देख के दिस सीम्स टू बी ओरिजिनल। फिर टायर्स भी लगे हैं, ये बहुत ही हद तक ओरिजिनल लग रहा है। ये टर्बाइन केस, ये फ्यूल सिस्टम कंट्रोल यूनिट, ये सब पूरी इंजीनियरिंग की पार्ट है, इसको पूरा समझना पड़ेगा। ये है पिटू डायफ्राम, ये है टाइगर्स बैप्टाइज्ड बाय फायर। ये देखिए किसी में देखो मानविक कैसे वो नुकसान पहुंचा था उसमें ऊपर वाले में। आजा फिन है, अच्छा उधर से जाने का है, चलो उधर से एग्जिट है, चलो नहीं आओ बेटा ऊपर चलो फिर वहां से आ जाओ। और ये यहां से देखिए फॉर डिसेबल्स के लिए जो मैंने लिफ्ट बताया था आपको, चलो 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 उधर से चलेंगे, उधर से चलेंगे, चलो आ जा आ जा, भाई डोंट टच डोंट टच, चलो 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 चलो। फिर रूडा सी हैरियर्स मेंटेनेंस ट्रेनिंग विल मैनेजमेंट एंड क्वालिटी एश्योरेंस सपोर्ट स्ट्रक्चर्स। ये कैप्टन्स हैं और ये इनके सपोर्ट स्टाफ्स हैं। देखो कैसा कैसा नेवी का ड्रेस होता है, ठीक है विक्रांत का टाइटेनियम हीट शील्ड ब्लैंकेट्स, दिस टाइटेनियम मेड हीट शील्ड ब्लैंकेट्स अराउंड द सेक्शन ऑफ पेगासस इंजन टू प्रोवाइड एश्योर थर्मल डैमेज प्रोटेक्शन इन ऑल
हाँ बेटा आइए ना, देखिए इसका इधर देखिए, आपको और अच्छा चीज दिखाता हूँ। देखिए ये वाल सागा, वाल में क्या क्या हुआ, और ये आंध्रा मेडिकल कॉलेज का कुछ है। ये देखो ये रेस्क्यू इंजन कैसे है, ओरिजिनल फ्लाइट का है ये। आगे का पोर्शन ऐसी सीढ़ी से चलते हैं, इसमें कोई सीढ़ियाँ नहीं होती हैं, देख रहे हो। INS विक्रांत है, इंडो यूके एक्सरसाइज कोंकण में। ये देख मानविक, दिख रहा ना फोटो में क्लियर किस तरीके के शिप्स, वही बना हुआ था ना। INS विराट है, ये ऐसे ही बना हुआ था ना बेटा। ये देखिए INS विराट, अभी ये नीचे भी INS विराट का ही बना हुआ था। ग्लोरियस सर्विस गढ़वाल राइफल्स है, इसमें स्कीपर्स कौन कौन थे। व्हाट इज लेफ्ट बिहाइंड थॉट टू द एक्शन ऑफ लाइफ पेन प्रिपेयर्ड फ्रॉम इनिशियल मेटल्स ऑफ विक्रांत। ये ऑडियो विजुअल सेट था, वो चलता तो और भी अच्छा होता। आ जाओ, तो इनको एहसास करने में मज़ा आता। मानविक वरुणा, ये हवा से भी स्पीच चलने वाली, इसलिए तो वरुणा नाम दिया गया था। हाँ पार्ट्स INS विक्रमादित्य, देखो विक्रांत। हाँ देखो यहां से ये देखो क्या हो रहा है इसमें ये सारे प्लेन्स के को हवा में ही रिफोलिंग किया जा रहा है। अब सी हाई अमामेंटेरियम्स केक को नीचे का व्यू दिखाऊं। आ जाओ, ये रडार सिस्टम, ब्लू फॉक्स रडार, ये रेनेसेंस पॉड, एयर टू एयर रिफ्यूलिंग, ये देखिए फिर से इन फ्लाइट रिफ्यूलिंग। मानविक देखो कैसे इन फ्लाइट में, देखो आ जाओ, देखो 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 कैसे हो रहा है, अब क्लोजअप है देखो। ये ईगल मिसाइल लॉन्चर है, मैजिक मतलब मिसाइल लॉन्चर्स, ये सारे मिसाइल लॉन्चर्स हैं। देखिए INS विराट, ये सारे चक्के हैं उसके, ये INS विक्रांत ऊपर में, उसके ऊपर INS विक्रमादित्य। और ये बॉम्ब कैरियर्स है जिसमें कि बॉम्ब को कैरी किया जाता है। दे यूज फॉर कैरिंग एंड रिलीज बोथ लाइव एंड प्रैक्टिस बॉम्ब्स सी हैरियर्स। ये ऑलमोस्ट ऑफ 4 and 25 पॉइंट बॉम्ब्स आइदर इन सिंगल मल्टीपल यूनिट्स रिलीज इन फायरिंग। ओके शार्प्स एंड फ्लेयर्स। मानविक आ जाओ आ जाओ, एयरक्राफ्ट आ जाओ, मैं हाथ पकड़ लूँगा, आ जाओ। ऑयल कूलर असेंबली, देखिए यहाँ से बीच, आ जाओ मैं गोदी ले लूँगा, आ जाओ। सी एन स्टोरेज बॉटल्स, आउटराइजर और अंडर कैरेज लेग्स, और ये देखिए इसके अंदर एक कॉकपिट में बैठा हुआ, आपको अगर देख पा रहा है रिफ्लेक्शन से लाइट के, इसमें शायद नहीं। And this is the flight. This is the Navy flight. ये देखिए रिफ्यूलिंग के लिए
फुलिंग होता है वहाँ से एंड ये देखिए दिस इज इट। नहीं व्हाट अ व्यू, इट्स मैसिव इवेंट एंड स्मॉल इवेंट। इतना बड़ा सा चीज़ है ये और इतने सारे आइनस एक शिप पे रहते हैं, कितने सारे एक पे 15-20 अब तो विक्रम जितते हैं उस पर बहुत ही ज़्यादा रहते हैं और सिर्फ वार और सब चीज़ कैरी करने के लिए एक पायलट से उड़ाता है। रोंगटे खड़े करने वाले दृश्य ये सब, वास में किस तरीके से हमारे सैनिक इसे यूज़ करते हैं और किस तरीके से ये बेटा पूरा सिस्टम है। ये देखिए पायलट से आया पहनते हैं इजेक्टिंग सूट्स है, सी है ये इजेक्शन सीट जो मैं बता रहा था कि देखिए कैसे है, ये फ्लाइट में आग भी लग जाती है, बॉम्ब लग जाता है, कैसे यहाँ से इजेक्ट करता है, उड़ के पहले ऊपर जाता है फिर नीचे उसमें लगा होता है पैरासूट और उससे वो नीचे आ जाते हैं। देखिए कितना कम मूवमेंट का स्पेस होता है इसमें, कैसे काम करते हैं पायलट्स। और ये इंजेक्शन सीट्स है, ये इंजेक्शन सीट्स और पायलट कैसे ही ऑक्सीजन मास्क पहन के किस तरीके से ये रहते हैं। मानिक देखो ये लक्ष्य है, ये DRDO लक्ष्य PTA, ये क्या है, ये थोड़ा कुछ ये पायलटलेस टारगेट एयरक्राफ्ट है ये आपको बताओ ये DRDO द्वारा है गया है, जिसका मैन्युफैक्चरर जो है HAL हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है। इसे PTA कहते हैं विच इज़ पायलटलेस टारगेट एयरक्राफ्ट। ये एक तरीके का ड्रोन सिस्टम से डेवलप किया गया है जिसमें कोई पायलट नहीं होता। देखिए इसमें कोई किसी भी पायलट के बैठने की जगह नहीं है, सिर्फ मशीन्स है और ड्रोन सिस्टम से ये काम करता है। और देखिए इसके नीचे बम्स भी लगे हैं, मिसाइल्स लगे हैं और ये जहाँ चाहे वहाँ जाके आप इससे अटैक करा सकते हैं, इसमें कोई पायलट के नहीं है और ये फिर वापस भी आ जाता है। देखिए दीज आर द 100 and 190 गैलन ड्रॉप टैंक्स, दीज ड्रॉप टैंक्स आर माउंटेड ऑन आइदर साइड ऑफ द मेन प्लेन टू स्टोर एशियन एविएशन गैस टर्बाइन फुल प्योरीफाइड केरोसिन। द फिल्ड ड्रॉप टैंक्स आर ऑल्सो यूज एज एक्सप्लोसिव बॉम्ब्स इफ नीड अराइजेस। इंडियन नेवी सी हैरियर्स, द होवर इन ब्रीफ, इन मेमोरियम, ये देखिए एक और छोटा सा ये बना हुआ, ये INS विक्रांत का है। यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर 6543211H और ये यहाँ से देखिए फ्लाइट टेक ऑफ करती है। ये देखिए दिस इज द हेलीकॉप्टर, द प्लेन टोइंग एयरक्राफ्ट टोइंग आर्म्स जिसके ऊपर की रख के एयरक्राफ्ट को टो किया जाता है पोजीशन पे और उसके बाद वहाँ से वो टेक ऑफ करते हैं। हैंगर्स तक जाता है एयरक्राफ्ट एंड एयर हैंगर ओवर एज स्टोरेज एंड ग्राउंड टेस्ट रन। क्या वो डैमेज नहीं हुआ है, वो तो कोई कर दिया, वो तो निकल गया। ये देखिए 300 का था, नाउ वी आर एग्जिटिंग, बाय बाय, इट वाज अ नाइस एक्सपीरियंस। और ये जस्ट VMRDA एयरक्राफ्ट म्यूजियम भी है जिसे हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, गुड नाइट। थैंक यू, थैंक यू, thank you very much.